रिमोन बॉस प्लीज पिक अप द कॉल। रिमोन बॉस आपका फ़ोन आया है, प्लीज़ फ़ोन को रिसीव करिए और बात करिए। बहुत ही ज़रूरी बात करनी है रिमोन बॉस प्लीज़ पिक अप द कॉल। अर्जेंट बात करनी है आपसे, थोड़ी सी टाइम निकाल कर फ़ोन को रिसीव करिए और बात करिए। प्लीज़ पिक अप द कॉल रिमोन बॉस प्लीज़ पिक अप द कॉल।